बिंदू है भाई, ये गड्ढू बोल कुछ का नहीं वो टाइट कर ये बांध दे निकाल। हेलो गाइस, ये देखो बांध दे नहीं एकदम छोड़ ये एयरफोन है। ये हमारा ब्लॉगर योगेश और चलो ऊपर जा रहे हैं सब ऊपर जाएंगे ब्लॉगर के साथ। ये सीटें हैं, ये चढ़ रहा है, जा रहा हूँ, ये विदेश जा रहा है, हम सीटें चढ़ रहे हैं। कैमरा लगा हुआ है। क्या पता है, धुंधला हो गया कांच।